मेरा नाम डॉक्टर राहुल गुप्ता है। मैं करीब पिछले 15-16 साल से ईएनटी एंड स्लीप एपनिया सर्जन जैसे काम कर रहा हूँ। आज हम यहाँ एलर्जिक राइनाइटिस या एलर्जिक राइनोसाइनोसाइटिस के बारे में थोड़ा डिस्कस कर रहे हैं। एलर्जिक राइनाइटिस एक बच्चों और बड़ों दोनों में होने वाली बीमारी है, जिसकी वजह से नाक ज़्यादा बंद हो जाना, नाक से बहुत छींकें आना, नाक से बार बार पानी गिरना, ये सब तकलीफ़ें होती हैं। बच्चों में एलर्जिक राइनाइटिस के सिवा एक टॉन्सिलो एडिनॉइड हाइपरट्रॉफी भी एक तकलीफ़ होती है जो बच्चों को कई बार, जिसकी वजह से उनको रात के समय मुंह खुला रखने की ज़रूरत पड़ती है। उनको कई बार खर्राटे आते हैं, कई बार बच्चों की रात की नींद पूरी नहीं हो पाती, नींद डिस्टर्ब होती है, बार बार बच्चे जागते हैं और कई बार उनको बार बार कानों में भी दिक्कत होती है। तो ये जो बच्चों में एलर्जिक राइनाइटिस के साथ ही ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की दिक्कत होती है, वो बहुत ही आगे जाके प्रॉब्लमेटिक वस्तु हो सकती है। और इसका जो निदान है, जो डायग्नोसिस है, वो बड़ा ही सिंपल है। अगर पेरेंट्स घर पे बच्चे को रात को सोने के समय थोड़ा कीनली ऑब्जर्व करें, एक छोटा 4-5 मिनट का वीडियो बनाएं जिसमें बच्चे का फेस हमें दिखे, तो वो काफ़ी हद तक डायग्नोस्टिक हो जाता है। इसके साथ ही एक एक्सरे, सीटी स्कैन और ज़रूरत पड़े तो नेज़ल एंडोस्कोपी भी करीब करीब पूरी तरह डायग्नोस्टिक होती है। अच्छा, ये जो टॉन्सिलो एडिनॉइड हाइपरट्रोफी मतलब टॉन्सिल्स और एडिनॉइड्स का जो साइज़ बड़ा हो जाना है, उसकी जो सर्जरी पुराने ज़माने में की जाती थी और आजकल जो की जाती है, आजकल जो सर्जरी होती है वो एक कोब्लेशन से होती है, जिसको कंट्रोल्ड अब्लेशन कहा जाता है। इस प्रोसीजर में पेशेंट को, मरीज़ को, बच्चे को पूरा बेहोश करके ऑपरेशन करते हैं, तो किसी दर्द की भी शिकायत नहीं रहती है। ये कम्प्लीटली डे केयर प्रोसीजर हो गया है, मतलब सुबह भर्ती होकर बाय लेट इवनिंग और प्रॉब्ली अर्ली मॉर्निंग हम छुट्टी दे सकते हैं। ब्लड लॉस ऑलमोस्ट नील हो गया है, मतलब ऑलमोस्ट कोई खून नहीं निकलता है बच्चे का ये प्रोसीजर के दौरान, सर्जरी के दौरान। तो ये एक कंट्रोल्ड अब्लेशन, कोब्लेशन एक बहुत अच्छी टेक्निक है, जिससे बच्चा 6-8 घंटे के बाद ऑलमोस्ट लिक्विड डाइट भी खाना स्टार्ट कर देता है अमूमन। और अगर ये प्रोसीजर ना किया जाए या फिर इसका किसी और तरह का इलाज ना कराया जाए, तो ये आगे जाकर बच्चे जब किशोरावस्था में पहुँचते हैं, बड़े होते हैं, एडल्ट बनते हैं, तो आगे जाके एडल्ट के खर्राटे का एक बहुत बड़ा कारण होता है। एडल्ट में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का कारण बन सकता है। बच्चों को डेंटल ओवर क्राउडिंग हो सकता है, मतलब जो आगे के दांत हैं वो थोड़े मैलफॉर्म हो सकते हैं, जिसके लिए फिर आगे जाके इस सर्जरी के सिवा एक बड़ा मैक्सिलोफेशियल ट्रीटमेंट, ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट की भी ज़रूरत पड़ सकती है। कानों में दिक्कत हो सकती है। तो मैं अमूमन ये एडवाइस करूँगा कि अगर किसी बच्चे के पेरेंट्स को थोड़े भी ऐसे सिम्टम दिखते हैं, या फिर एडल्ट पेशेंट्स को, हमारे बड़े मरीजों को भी अगर इस तरह की कोई दिक्कत है, ज़्यादा छींके आना, नाक से पानी गिरना, रात को मुंह खोल के सोने की ज़रूरत पड़ना, थोड़े खर्राटे आना, तो आप अपने ईएनटी सर्जन को कंसल्ट करें। इसके सर्जिकल और नॉन सर्जिकल दोनों तरह के इलाज अवेलेबल हैं। यही मेरी एडवाइस रहेगी। थैंक यू।